देखो ठंडा ठंडा कूल कूल शुगर फ्री कोल्ड कॉफी। खजूर आता है सॉफ्ट वाला, उसका बिया निकल के उसको टुकड़े टुकड़े में काट लो, मिक्सी का जार में डालो, बर्फ डालो और 1 रुपया वाला कॉफी सैसे आता है उसको 4 डालो, अगर 10 रुपये वाला होगा तो 1 डालना। फिर दूध को गर्म करके रूम टेम्परेचर में आ जाए, फ्रिज में डाल दो, चिल्ड हो जाए। फिर दूध डालो, चिल्ड वाला दूध, फिर मिक्सी चला लो। फिर ग्लास में थोड़ा सा डिजाइन उजाइन डाल दो चॉकलेट सिरप से, फिर बर्फ डालो और सेक डालो, ऊपर से एक कॉफ़ी को छान के डाल दो, हो जाएगा बहुत टेस्टी शुगर फ्री कोल्ड कॉफ़ी। लेकिन शुगर पेशेंट के लिए नहीं है, जो वेट लॉस करता है वो लोग के लिए। घर में बना के पियो, मुझे सपोर्ट करो। फिर मिलेंगे नए नए रेसिपी के साथ, तब तक बाय।